हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आपका दोस्त शैलेश फिर से आपके लिए एक महत्वपूर्ण वीडियो लेके आया है जो टाइपिंग टेस्ट से संबंधित है। इसमें मेरा खुद का टाइपिंग प्रैक्टिस का एक वीडियो डाला हूं, जिससे आप देखिए कैसे मैं टाइपिंग करता हूं, क्या मेरा स्पीड है। फिर मैं आपको विस्तार से बताऊंगा कि आप कब इस तरह टाइपिंग करेंगे, कितना प्रैक्टिस करना पड़ेगा आपको, किस समय में करना पड़ेगा, कौन से कीबोर्ड चाहिए, लैपटॉप, कंप्यूटर, डेस्कटॉप, किस पे आप टाइपिंग करें जो बेहतर होगा, कीबोर्ड किस कंपनी का होना चाहिए। इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखें, इसमें आपको पूरी जानकारी मिलेगी। ये मेरा फर्स्ट वीडियो टाइपिंग से संबंधित है। मैंने अभी स्टार्ट किया हूँ कि आप लोगों को टाइपिंग के बारे में बताना। अगर आप मेरे कहे अनुसार अगर टाइपिंग करेंगे तो मैं गारंटी लेता हूँ आपका टाइपिंग 2 महीने में 40-45 प्लस होगी। और आप देखेंगे, ठीक, आप 10 दिन में ही आपको पता चल जाएगा क्या मेरा स्पीड बढ़ रहा है, इंक्रीज़ हो रहा है या नहीं। जैसे मैं कहूँगा, जैसे किस पोजीशन में बैठ के टाइपिंग करना है, टाइपिंग मटेरियल कौन सा होना चाहिए, हमारा टाइपिंग प्रैक्टिस बुक कौन सा होना चाहिए, न्यूज़पेपर से करना है, ऐसे बुक से करना है, या फिर जो टाइपिंग सॉफ्टवेयर आते हैं, मास्टर टाइपिंग, इंडिया टाइपिंग, सोनमा एक्सपर्ट, बहुत सारे मार्केट में उपलब्ध हैं टाइपिंग सॉफ्टवेयर, जिससे आपको आसानी होगा टाइपिंग सीखने में। लेकिन मैं बताऊंगा कि मैंने इतना स्पीड कैसे किया, फिर आपका भी इतना स्पीड करूंगा, ये हमारा वादा है। इसलिए ये मेरा वीडियो है, आप देखें एक बार, फिर आपको समझ में आएगा। ओके। నాతో బాగానే మాట్లాడాడు. ఆ ముందు నాతో బాగానే మాట్లాడినాడు. ఆడిపోతే ఒర్రకపోయాడు. ఎవరా వాడికి తిరిగి అనమాట. వాడి మొహం చూసిపోతాడు, టాస్ మొహం చూసిపోతాడు మనం. వాడి మొహం చూసిపోతాడు, పిల్ల మొహం చూసిపోవాలి కానీ వాడి మొహం చూసిపోతాడు. ये वीडियो हमारा बहुत दिनों के बाद मैंने टाइपिंग किया था। जब मैं सिलेक्शन होने से पहले मैं टाइपिंग प्रैक्टिस करता था, उस टाइम का जो स्पीड था वो हमारा 95 प्लस रहता था। परंतु जब से आपका जॉब हो जाएगा, फिर ये यूज़ ख़त्म हो जाता है इतने स्पीड का। फिर जो ज़रूरत होता है हमें काम करने का, हम उतना ही स्पीड करते हैं। बहुत दिनों के बाद मैंने आज प्रैक्टिस किया 1 मिनट का। ये मास्टर टाइपिंग सॉफ्टवेयर था, तो आपने देखा हमारा स्पीड कितना था, 86 का स्पीड आया था, 1 मिनट का था। इसलिए यह एक नमूना था मेरे टाइपिंग प्रैक्टिस का। आप लोगों को भी इसी प्रकार से टाइपिंग करना होगा। और अगर आप मेरे दिशा निर्देश के अनुसार टाइपिंग प्रैक्टिस करें तो मैं गारंटी लेता हूँ आपको टाइपिंग में कोई भी रिजेक्ट नहीं कर सकता। चाहे वो कोई भी टाइपिंग हो, चाहे CHSL का हो, CAPF का हो, हमारा कोई भी टाइपिंग टेस्ट इंडिया में हो, ठीक है, आपको कोई भी रिजेक्ट नहीं कर सकता टाइपिंग टेस्ट। मैं जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, अभी मैं टाइपिंग से रिलेटेड ही बनाऊंगा, उसमें आपको पूरी जानकारी दूंगा कि कैसे आपको टाइपिंग करना है। इसमें जो महत्वपूर्ण होता है, मैंने 6 टॉपिक यहाँ पे लिख रखा है कि टाइपिंग कैसे टाइपिंग करना है, ठीक है, टाइपिंग का कीबोर्ड कैसा होना चाहिए, प्रैक्टिस मटेरियल क्या हो, जो हमारा प्रैक्टिस करने का मटेरियल होता है वो क्या हो, दिन में कितना समय हम टाइपिंग करें, एक रूटीन होना चाहिए। क्या मुझे 1 घंटा करना है, 2 घंटा करना है, या ऐसा नहीं क्या मुझे आज पूरे 10 मिनट कर लिए, 10 घंटे कर लिए, कल 1 घंटा किए, परसों कुछ भी नहीं किए, ऐसे नहीं होगा। टाइपिंग में कौन सी गलती होती है, ये पूरी जानकारी आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। ओके, थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।